Hi friend, your Billu is back. हे दोस्तों, मेरा नया कार कैसा है बताओ मुझे। आज मैं बहुत खुश हूँ कि नया कार जो लाया हूँ। खुशी के माहौल में कौन रो रहा है भाई? अरे भाई, ये बेबी कहाँ से आ गया? हेलो, कौन है भाई? मेरे गाड़ी के ऊपर इस बेबी को किसने छोड़ दिया? हेलो भाई। अरे हलकट, मैं तो डेविड हूँ, डेविड। अबे साले, तूने मुझे हलकट बोला? मैं मिस्टर बिल्लू हूँ, मिस्टर बिल्लू। उतर मेरे गाड़ी से, उतर मेरे। मैं गाड़ी से नहीं उतरूंगा। क्या उखाड़ लेगा तू मेरा? और मैं तुम्हें बार बार बुलाऊंगा, हलकट हलकट हलकट। अरे डेविड, आखिर तेरा प्रॉब्लम क्या है? मुझे जरा बताओ तो। अरे हलकट, मेरा बाप थोड़ा बेवड़ा है। मेरे माँ ने मुझे भेजा है उसको ढूंढने के लिए, समझा क्या? बस इतने से। तो बता, तेरा बाप का नाम क्या? मेरा बाप का नाम है रोनाल्डो सलमान बेवड़ा। पता है क्या? बस इतने से। देख, ये तेरा बाप आ गया, रोनाल्डो। अरे ये कहाँ से आ गया रोनाल्डो फुटबॉलर? अरे ये मेरा बाप नहीं है रे। ये तेरा बाप नहीं है? तो ठीक है, ये देख सलमान, ये तेरा बाप होगा शायद। बता अभी। अरे हरकट, इसका तो शादी अभी तक नहीं हुआ है। ये मेरा बाप कैसे हो सकता है? ये मेरा बाप नहीं है। ओह नो डेविड, तूने तो तेरा बाप का नाम बताया था, रोनाल्डो सलमान बेवड़ा। तो ये देख, ये तेरा शायद बाप होगा, बेवड़ा। थैंक यू मिस्टर बिल्लू, मेरे बाप को मैंने ढूंढ लिया। थैंक यू। मैं तुम्हारे गाड़ी से उतर जाता हूँ। पापा जी चलो घर चलते हैं। थैंक यू मिस्टर बिल्लू।